गाइस गेमर बनना है तो घर वालों की गाली सुनने पड़ेगी, घर वालों के ताने सुनने पड़ेंगे मेरे भाई। इतना आसान नहीं है गेमर बनना। मुझे पूछो यार, दिन रात घर वालों की गाली सुनता हूँ फिर भी मेहनत पे लगा हूँ, क्योंकि भाई मिडिल क्लास फैमिली से हूँ। मुझे कुछ बड़ा करना है, मुझे पैसा कमाना है घर वालों के लिए। तो यार कुछ भी करो यार, पैसे कमाओ घर वालों के लिए, क्योंकि यार मुझे पता है मिडिल क्लास फैमिली की जिंदगी में क्या चलता है। गाइस कोई सपोर्ट करेगा क्या?